नमस्कार दोस्तों, विकास चौधरी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल फोक्सी फ्री में। किसान भाइयों के लिए तो ये आज की वीडियो जबरदस्त होने वाली है। आपके दोस्तों बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, बहुत ज़्यादा आपकी रिक्वायरमेंट थी कि भाई कोई ऐसी वीडियो बनाए मिनी कंबाइन के ऊपर जो गिरी हुई फसल भी काटती है, खड़ी हुई तो काटती है, धान भी काटती है, गेहूँ भी काटती है और जो बहुत ही सस्ते में हमको मिल सके, तो आपकी समस्या पूरी तरह से दूर हो जाएगी। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे मिनी हार्वेस्टर कंबाइन मशीन के बारे में जो गिरी हुई फसल भी आपकी काटती है। आपने बहुत सारी वीडियो देखी होंगी, मैंने भी 4 से 5 वीडियो मिनी कंबाइन की बनाई है, पर जो ये ओसा की पर ये जो मिनी कंबाइन है सबसे बेहतर है और सस्ती है, ज़्यादा महंगी भी नहीं है। ओसा का कंपनी ने इसको बनाया है। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं कैसे काम करती है, कहाँ से आपको मशीन ये मिलेगी, गिरी हुई फसल ये कैसे काटती है, वो भी हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं इस मिनी कंबाइन मशीन को। दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो भैया लाइक जरूर कर दें, क्योंकि लाइक अगर आप करते हैं तो हमें अच्छा लगता है, क्योंकि हम भी यार बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, वीडियो ऐसे ही नहीं बन जाते। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं इस मशीन के बारे में, लाइक जरूर करें। ठीक है, तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, पूरी तरह से धान की फसल पूरी तरह बर्बाद हुई है, पूरी तरह गिरी हुई है, फिर भी ये मशीन इसको काट रही है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, बहुत ही आसानी से काट रही है। अभी आपको हम पीछे से भी दिखाएंगे कितनी अच्छे से धान की फसल उठा रही है, काट रही है, इतना भी वेस्टेज नहीं है, बिल्कुल मिला के नीचे से ज़मीन से ये काट रही है। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल भी आपका वेस्टेज नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छी मशीन है दोस्तों, ओसा के कंपनी ने इसको बनाया है, जापानीज टेक्नोलॉजी इसमें इस्तेमाल की गई है। दोस्तों ये धान तो काटती है, साथ साथ आपका गेहूं वगैरह भी ये आसानी से काट देती है, सरसों वगैरह गेहूं वगैरह भी आपका आसानी से काट देती है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, गेहूँ भी आपका ये गेहूँ है, हालाँकि अभी गेहूँ की फसल चालू नहीं हुई है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, गेहूँ की ये काट सकती है। दोस्तों बात करें इस मशीन की कीमत की, तो ये आपको 10 लाख से 14 लाख रुपए तक अवेलेबल हो जाए। दोस्तों आप इस कंपनी में विजिट भी कर सकते हैं, बहुत सारी मशीनें यहाँ पे आकर आप आसानी से खरीद सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और भाई वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मुझे आप मेल करें या व्हाट्सअप करें, और भैया जो लेने का इच्छुक हो ना वही मुझे मेल या व्हाट्सअप करें। नहीं तो बहुत से लोग यार बहुत ज़्यादा मैसेज, कम से कम 150-200 मैसेज मुझे रोज़ व्हाट्सअप पे आते हैं, खामा का मेरा टाइम खराब करते हैं। मशीन लेनी नहीं होती, फोटो मांगते हैं, वीडियो मांगते हैं, प्राइस पूछते हैं, फिर बाद में बाय बाय कर देते हैं। ठीक है, अगर आपको लेनी है, आप इच्छुक है, आप किसान है, तो ही मुझसे संपर्क करें। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और भाई वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें किसान भाइयों को। अगर आपको नहीं भी लेनी है, जिन भाइयों को लेनी होगी वो इस वीडियो को देख के इस मिनी कंबाइन का फायदा उठा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में इतना ही, बहुत जल्द मिलता हूँ ऐसी कि किसानों संबंधित वीडियो में, एग्रीकल्चर मशीन संबंधित वीडियो में। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू वीडियो देखने के लिए।